तो वीडियो लाइक करूँ सांग सहित वीडियो को बहु मात्रा शेयर करूँ एवं आप जब आम चैनल नुआ प्रथम थर आम चैनल को देखुवे ताहले एबे ही आम चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन उपरे ऑन कर रखंतु जहाँफल जेतेबेले भी जेकोसी लाटेस्ट पाणीपागर सठिक सूचना आपण माने आम चैनल माध्यम सर्वप्रथम देखिपारे तेज आ डेरी न करी चलते खबर उपर नजर पकाइबा। सूचना मिली पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर में सक्रिय रही लघुचाप क्षेत्र आगामी 36 घंटा मध्य आहरी घनीभूत हुई पश्चिम केन्द्रीय संलग्न उत्तर पश्चिम बंगोपसागर तथा उत्तर आंध्र प्रदेश और दक्षिण ओडिशा उपकूल समुद्र में लघुचाप क्षेत्र में परिणत हो पारे कहुच्छे। तेज शुक्रवार दिन भुवनेश्वर समेत उपकूल और दक्षिण सहित यार पार्श्ववर्ती जिले में तुहा को तुहा वर्षा होइछे। लघुचाप प्रभाव में 12 तारिख जाए अति प्रबल वर्षार संभावना रही है। 10 और 11 तारिख में दक्षिण ओडिशार प्राय स्थान में अति प्रबल वर्षा और उपकूल ओडिशार किछि अंचल में प्रबल वर्षार संभावना थिबारु सतर्क सूचना जारी करा जायतिबा भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु जारी एक सतर्क सूचना कहा जायछि। ते पाणीपाग विभाग सूचना अनुसार आसंता 24 घंटा मध्य 11 जिले में 11 तारिख में एवं 10 जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा हो पारे कहुच्छे। विशेषकर 10 में गंजाम गजपति कंधमाल कलाहांडी नवरंगपुर खोर्धा नयगढ़ मालकानगिरी कोरापुट रायगढ़ और कटक जिलार किसी स्थान में 7 ରୁ 20 सेंटीमीटर पर्यंत वर्षा हो पारे। उपरोक्त जिलागुड़ी पाणीपाग विभाग पक्षर ऑरेंज वार्निंग जारी कर उपकूल ओडिशा पुरी जगतसिंहपुर केन्द्रापड़ा भद्रक जाजपुर ढेंकानाल बौद्ध बलांगीर सुवर्णपुर और नुआपड़ा जिलार केतेक अंचल में प्रबल वर्षार संभावना थिबारु सेसबू जिला को येलो वार्निंग जारी कर ओडिशा उपकूल में पश्चिम केन्द्र बंगोपसागर अंचल में घंटा प्रति 45 ରୁ 55 किलोमीटर बेग्रे पवन बही पारे। 12 तारिख पर्यंत समुद्र भितर को मत्स्यजीवी मानक प्रवेश न करने पाणीपाग विभाग पक्षर परामर्श जारी कर अलर्ट रुहतु। अधिक सूचना आम सहित जोड़ी निजर मतामत आम भिडियो तले निश्चित भाव कमेंट कर जणाइबे एवं कमेंट कला बेले ध्यान रखिबे आपनकर नाम सहित आपनकर जिल्लार नाम लिखिया पई बिल्कुल भी भूलिबेनी जहाँ फल आपनकर जिल्लार पाणीपागर सठिक सूचना आम आपण मानक निश्चित भाव जणाइबो। ब्यूरो